बैठ जा, सेठ जी दुकान पर बैठ जा, वो छोरे ने भैंसन तड़वा ले जाए। कौन सा? रिजवान यार सेठ जी कहाँ तक लागे मार क्या तरह भैंस या और भैंस दो लोगे दो फांकते जैसा आप लोग हो ना, तो ये बहुत सारे बना के लिखा है। मजा पड़ रहा है हम में तो अपने भैंस हाल तक काम कह रहे अब हो रहा धूम में दुकान बड़ी मुँह ले जा।
कहा ओए भर्रा आप दे तार लगा के दुकान के ना चला और पंखा लगो ठीक है। तो मार बहुत देर मारूं तो नकली चलता है सुपारी नकली ना चलते चल पकड़ चल तो बहुत देर मारूं तो भाई। बर्फ कितनी कितनी चाहिए यार ना है तो एक तो है ना सच में बर्फ ना आई अभी बर्फ ना आई तो जब आ जाएगी जब ले जाए तो थोड़ी जा चाहिए 20 रुपए की जब तो मैं घर से मंगा दूँ तो घर से बर्फ नहीं तक आ भी दे और चल बर्फ दे दे 10 रुपए के बर्फ ना आने वाले बर्फ पड़ गई ना है बर्फ पता है ना
बर्फ ना है। लाइट बंद कर दो ना। मला को दे सरफ के खाली सरफ थे डिजाइनर अब हमने दे सरफ सर ये एक्टर में तेरे मजा आ रही है ना जो तेरे गले